48 मेगापिक्सल बैटल के बाद अब मार्केट में लगता है 64 मेगापिक्सल रेस होगी। यस, जी हाँ, हमारे पास दुनिया का सबसे पहला 64 मेगापिक्सल का फोन है Realme XT, जो Xiaomi के Redmi Note 8 Pro से एक ही दिन पहले हमारे पास आया है। तो आइए इस वीडियो में देखते हैं इस फोन में आपको क्या क्या मिलता है और इस फोन की क्या स्पेसिफिकेशंस हैं। तो सबसे पहले हम अनबॉक्सिंग कर लें। Realme XT का डब्बा बिल्कुल ही Realme के पुराने फोन जैसा ही है। आप याद होगा Realme 5, 5 Pro, Realme X और सारे फोन्स ऐसे ही मिनिमलिस्टिक वाइट पैकेजिंग में आते हैं। सामने आपको फोन की इमेजेस दिखती हैं एंड क्योंकि ये अभी रिटेल यूनिट नहीं है तो आपको इसमें स्पेसिफिकेशंस नहीं दिख रही, बट Realme XT का जो रिटेल वर्जन होगा उसमें स्पेसिफिकेशंस भी लिस्टेड होनी चाहिए। सो लेट्स ओपन द बॉक्स। जस्ट लाइक प्रीवियस फोन्स, आपको सबसे पहले एक इंक्लोजर मिलेगा जिसमें आपको एक TPU केस मिलेगा, डॉक्यूमेंटेशन है, इन दोनों चीजों को भी हम साइड में रखते हैं। एंड तब आपको सबसे जिस चीज का इंतजार है वो इस प्लास्टिक पैकेजिंग में है। तो लेट्स ओपन द पैकेजिंग एंड सी द फोन इन इट्स ग्लोरी। यस, दिस इज द Realme XT। इस फोन की हम थोड़ी देर में बात करते हैं, देखते हैं इस पैकेजिंग में आपको क्या क्या मिलता है। तो ये आपका सुपर वूफ 3.0 चार्जर है। ये अडेप्टर इंडियन स्टैंडर्ड से बेस्ड नहीं है बिकॉज दिस इज नॉट द इंडियन रिटेल वर्जन एज वी मेंशन्ड अर्लियर। एंड साथ में आपको एक टाइप सी केबल मिलती है, सिम इजेक्शन टूल भी साथ में मिला है। सो लेट्स कीप ऑल दिस असाइड। अब हम ध्यान देते हैं Realme XT की तरफ। तो सबसे खास बात जो आप देख सकते हैं पहली तो यही है कि आपको 4 कैमरास मिलते हैं इस फोन में, जिसमें प्राइमरी कैमरा 64 मेगापिक्सल का है। तो Realme 5 Pro में भी आपको 4 कैमरास मिलते थे लेकिन उसका प्राइमरी कैमरा 48 मेगापिक्सल का था। इसमें 64 मेगापिक्सल का सेंसर है जो कि सोनी की जगह सैमसंग का है, सैमसंग GW1 सेंसर, एंड इट्स द वर्ल्ड्स फर्स्ट फोन टू यूज दैट। सो हम जरूर रिव्यू में इसकी खासियत बताएंगे। बट उसके अलावा ये फोन जो है काफी हद तक Realme 5 Pro जैसा ही दिख रहा होगा आपको। आप देख सकते हैं कि सामने की तरफ, लेट मी टर्न इट ऑन, सामने की तरफ ड्यू ड्रॉप नॉच है, बेजल्स काफी कम है, सिर्फ नीचे की तरफ है। एजेस की बात करें तो आपको मिलता है वॉल्यूम रॉकर और सिम स्लॉट्स, एंड राइट में आपको मिलता है पावर बटन। ये अच्छी बात है कि ये पावर बटन आप देख सकते हैं कि डिफरेंट है, तो ये टेक्सचर्ड है, काफी अच्छा, मतलब टैक्टाइल फीडबैक मिल रहा है और कलर इसको थोड़ा सा डिफरेंट लुक दे रहा है। बट उसके अलावा इसमें नॉर्मल चीजें हैं। लेट मी जस्ट क्विकली सेट इट अप। सो इसमें भी ColorOS 6 मिल रहा है जो कि Android Pie पे आधारित है। OS की बात करने से पहले हम बात करते हैं इसके बैक पैनल की। ये Realme का पहला फोन है जिसमें बैक पैनल में एक्चुअली ग्लास है और पॉलीकार्बोनेट नहीं है। तो आप देख सकते हैं कि ग्लास की वजह से काफी शाइनी रिफ्लेक्शन है, मतलब मैं कुछ भी हाथ लगा रहा हूँ इसमें वो छप रहा है फिंगरप्रिंट, लेकिन रिफ्लेक्शन भी काफी शाइनिंग है। ये मेरे पास पर्ल ब्लू वर्जन है, बट आप इसको पर्ल व्हाइट वर्जन में भी खरीद सकते हैं इस फोन को। तो ये तो मतलब इस फोन की खासियत है ही है कि इसमें ग्लास बैक मिल रहा है और वो प्रोटेक्टेड है गोरिल्ला ग्लास 5 से। सामने की तरफ भी आपको गोरिल्ला ग्लास की प्रोटेक्शन मिल रही है। एंड डिस्प्ले जो है 6.3 इंचेस का है, फुल HD प्लस रेजोल्यूशन। आप देख सकते हैं कि मैं इसको एक हाथ से आराम से यूज कर सकता हूँ, मेरे को कॉर्नर्स में पहुंचने में कोई दिक्कत नहीं हो रही। एंड ब्राइटनेस लेवल्स भी काफी अच्छे लग रहे हैं। हार्डवेयर की बात करें तो आपको इसमें मिलता है Qualcomm का Snapdragon 712 चिपसेट जो कि Realme 5 Pro में भी था, और ये फोन आपको 3 वर्जन्स में मिलता है, 4GB रैम, 6GB रैम और 8GB रैम। सामने की तरफ आपको 16 मेगापिक्सल सोनी का IMX471 सेंसर मिल रहा है। एंड जैसा कि हमने कहा, सबसे बड़ी खास बात इस फोन की है इसका क्वाड कैमरा सेटअप, एंड उसी में 64 मेगापिक्सल सेंसर के साथ साथ जो आपको बाकी 3 कैमरास मिल रहे हैं वो बिल्कुल सेम है जो Realme 5 Pro और Realme 5 में है, जिसका मतलब कि आपको एक 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल सेंसर मिल रहा है, 2 मेगापिक्सल के कैमरास मिल रहे हैं जिसमें से एक मैक्रो शूटिंग के लिए और दूसरा जो है आपका पोर्ट्रेट फोटोज के लिए। तो चलिए हम एक बार कैमरा ऐप में निगाह डालते हैं और देखते हैं कि
क्या कुछ ऐसा खास दिया है Realme ने इसमें 64 मेगापिक्सल के लिए। तो यहाँ आप देख सकते हैं कैमरा ऐप बिल्कुल ही सिमिलर है Realme के बाकी फोन्स की तरह, सारे मोड सामने दिख रहे हैं आपको। ऊपर अल्ट्रा वाइड का ऑप्शन दिख रहा है, ये आपका क्रोमा बूस्ट है जो कंपनी का एक प्रोप्राइटरी सॉफ्टवेयर ट्यूनिंग मैकेनिज्म है टू इंश्योर बेटर इमेजेस। आप देख सकते हैं कि 48 मेगापिक्सल की जगह इसमें 64 मेगापिक्सल शॉट लेने का ऑप्शन है, बट बाई डिफॉल्ट 64 मेगापिक्सल का जो शूटर है वो 16 मेगापिक्सल की पिक्चर्स खींचता है, जबकि 48 मेगापिक्सल का जो शूटर होता है वो 12 मेगापिक्सल की इमेजेस खींचता है। तो ये ऑब्वियसली हम उम्मीद कर सकते हैं कि क्वालिटी में काफ़ी बेहतर होगा, और आप निश्चिंत रहिए, हम इसका जरूर कंपैरिजन और कैमरा सैंपल्स आपके सामने लाएंगे। आप यहाँ देख सकते हैं अल्ट्रा मैक्रो मोड भी है जो 2 मेगापिक्सल सेंसर को यूज़ करता है। चलिए एक बार शूट करके भी देखें। फोकसिंग स्पीड काफ़ी अच्छी है, शटर स्पीड भी अच्छी है, एंड क्वालिटी अभी इंडोर लाइटिंग में हमने लिया है शॉट, बट आई डोंट थिंक इट्स द बेस्ट एग्जाम्पल टू टॉक अबाउट द कैमरा क्वालिटी, बट इट सीम्स टू बी क्वाइट गुड। आप देख सकते हैं कलर काफ़ी अच्छे हैं, इनफैक्ट जो ये ग्लॉसी इसमें रिफ्लेक्शन दिख रही है वो भी काफ़ी अच्छी लग रही है। तो हम काफ़ी एक्साइटेड हैं इसके कैमरा को अच्छी तरीके से टेस्ट करने के लिए, तो बने रहिए 91 मोबाइल्स के यूट्यूब चैनल पर। बाकी स्पेसिफिकेशंस की बात करें तो आप देख सकते हैं कि UI जो है Realme X3 का कलर OS के साथ आता है जो कि Android 9.0 पे आधारित है। आप देख सकते हैं कि सारे फीचर्स सिमिलर हैं अगर आपने Realme के पुराने फोन्स भी देखे हो। एंड बैटरी के मामले में इस फोन में आपको मिलती है 4000 mAh की बैटरी जो कि Realme 5 Pro जितनी है, एंड जैसा कि हमने पहले बताया वो 3.0 चार्जर से आप इसको क्विकली चार्ज भी कर सकते हैं। ओवरऑल Realme X3 एक काफ़ी अच्छा फ़ोन लग रहा है अगर आपको एक कैमरा सेंट्रिक ऑप्शन चाहिए। इसका डिज़ाइन में भी काफ़ी इंप्रूवमेंट है, और एक और बात हम जो बताना भूल गए वो ये है कि इसमें फिंगरप्रिंट स्कैनर बैक में नहीं फ्रंट में है, क्योंकि ये एमोलेड पैनल है, इट्स नॉट अ IPS पैनल अनलाइक दी Realme 5 Pro। तो इसकी डिस्प्ले क्वालिटी भी थोड़ी बेहतर होगी एज कम्पेयर टू एन IPS पैनल। तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग ऑप्शन लग रहा है, और आप जान सकते हैं कि ये जो है Realme 5 Pro से थोड़ा ऊपर होगा, एंड Realme X जो कंपनी का पॉपअप सेल्फी शूटर वाला फ़ोन है उससे थोड़ा नीचे होगा। तो इसकी प्राइसिंग और लॉन्च डेट अभी कंपनी ने डिस्क्लोज नहीं की है, वो सितंबर एंड या अक्टूबर में आएगी दिवाली से पहले। तो हम जरूर तब तक आपको इसका रिव्यू दिखाएंगे और कंपेयर करेंगे बाकी फ़ोन से इस फ़ोन के कैमरा की क्वालिटी को। तो जरूर रहिए 91 मोबाइल के यूट्यूब चैनल पे। तब तक के लिए मैं नितांश आपसे अलविदा कहता हूँ। थैंक्स फॉर वॉचिंग।